फरवरी का महीना आते ही लोग बोलना शुरू कर देते हैं, फिर से सर्दी हो गई, खांसी जा ही नहीं रही। आज मैं आपको इसकी असली वजह और 3 ऐसे देसी उपाय बताने वाला हूँ जो घर में ही मिल जाते हैं। इस महीने मौसम में 2 बड़ी चाल होती है, सुबह ठंड, दोपहर में गर्मी, शाम को फिर ठंड। शरीर इस उतार चढ़ाव के हिसाब से खुद को एडजस्ट नहीं कर पाता। नमी कम होने से गले और नाक की नालियां सूखती है। यही वजह है कि सर्दी बार बार होती है और खांसी लंबे समय तक बनी रहती है। इसका घरेलू उपाय बहुत ही आसान है। गुनगुना पानी, 1 चम्मच तुलसी, आधा चम्मच सौंठ और 4-5 लौंग। इसमें 1 चुटकी हल्दी डालें, 10 मिनट पानी को उबालें, दिन में 2 बार पिएं। शरीर का तापमान संतुलित रहता है और बलगम को ढीला करता है। दूसरा उपाय, सरसों तेल और सेंधा नमक। गुनगुने पानी में 2 बूंद सरसों का तेल, चुटकी भर सेंधा नमक डालें, 5 मिनट इसकी भाप लें। गला, नाक, साइनस तुरंत खुल जाते हैं। तीसरा उपाय, रात का गुनगुना दूध और काली मिर्ची। गुनगुने दूध में 2-3 काली मिर्ची का पाउडर डालें और इसे सर्व करें। नींद अच्छी आती है, शरीर गर्म रहता है, सुबह कफ कम बनता है और जो बना हुआ कफ है वो भी ढीला हो जाता है। इस मौसम में हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। ठंडी चीज़ें बिल्कुल बंद कर दें। सुबह खाली पेट गुनगुना पानी पीना चाहिए और 10 से 15 मिनट सुबह की धूप में सेक लेना चाहिए। अगर आपको ये देसी ज्ञान अच्छा लगा तो चैनल लीजा हर्बल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका एक सब्सक्राइब हमें और ऐसे काम करने की हिम्मत देता है।